क्या आप लोगों को पता है स्पेस की आवाज कैसी होती है? पहली बात तो अंतरिक्ष पूरी तरह से शांत है और यहाँ कोई हवा मौजूद नहीं है, क्योंकि स्पेस एक वैक्यूम है और साउंड वेव्स वैक्यूम के माध्यम से ट्रैवल नहीं कर सकती। लेकिन फिर भी स्पेस में मौजूद रेडियो वेव्स के द्वारा वस्तुओं की आवाज को सुना जा सकता है और साइंटिस्ट ने इसी तरह स्पेस से आने वाले रेडियो वेव्स को साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया है। तो चलिए स्पेस में मौजूद उन रहस्यमयी आवाजों को सुनते हैं।